तो अब अगर बात करें स्मार्टफोन के सबसे बड़े हाईलाइट की, जो कि है इसका सेकेंडरी डिस्प्ले, जो कि बैक साइड पे देखने को मिल जाता है। तो यहां पे दोस्तों सबसे अच्छी बात यह है कि ये स्मार्टफोन में आपको बेसिकली सेल्फी कैमरा मिल रहा है 50 मेगापिक्सल का, क्योंकि ऑब्वियसली आप बैक डिस्प्ले में अपनी कैमरा की फोटोज देख सकते हैं और साथ ही साथ कैसी वीडियो आ रही है आपको सब कुछ दिखेगा बहुत ही ज्यादा क्लियरली। तो व्लॉगिंग अगर आप करते हैं या फिर वीडियोस बनाते हैं तो आपके लिए चीज काफी ज्यादा हेल्पफुल हो सकती है। और साथ ही साथ इसमें आपको काफी अच्छी एनिमेशन मिल जाती है जिसमें आप पेट के साथ खेल सकते हैं। और भी ओवरलोडेड फीचर्स मिल जाते हैं जैसे कि स्टॉप वॉच, हेल्थ सेंसर्स, नोटिफिकेशंस की ऑप्शन, वीडियो रिकॉर्डिंग, कॉल रिकॉर्डिंग और साथ ही साथ इसमें आपको म्यूजिक प्लेबैक कंट्रोल मिल जाएगा, कैलोरी ट्रैक आप कर सकते हैं और भी काफी सारी चीजें एंजॉय कर सकते हैं जो कि आप एक नॉर्मल